भाई एक्सट्रीम फाइल में पता लगा है लोगों को हार्ट अटैक क्यों आ रहे हैं और कोरोना भी इनका किया तरह था। 1 मिनट दो, आप खुद हैरान हो जाओगे इनकी सच्चाई सुनकर। पहला पॉइंट, डिपॉपुलेशन। इन लोगों का मानना था इस दुनिया में 7 बिलियन लोग हैं और 1 बिलियन लोग रहने चाहिए, क्योंकि ये सारे कीड़े मकोड़े हैं और नेचुरल रिसोर्सेज को खत्म कर रहे हैं। कोरोना जैसा वायरस बनाकर इन लोगों ने आधी पॉपुलेशन खत्म कर दी और बची हुई पॉपुलेशन वैक्सीन की वजह से धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। आप अगर उठाकर देखेंगे, कोरोना वैक्सीन बनाने में सबसे बड़ा हाथ बिल गेट्स का था और बिल गेट्स का नाम एक्सट्रीम फाइल में आ चुका है। और कोरोना वायरस भी अभी पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ है, उसके छोटे मोटे वायरस अभी भी सामने आ रहे हैं। फिर क्या होगा, लोगों को फिर से वैक्सीनेशन होगी और फिर से लोग मरते जाएंगे।